सो गाइस वेलकम बैक टू दिस अनदर वीडियो। दिस इज़ योर ब्रदर कुणाल और आज की वीडियो में एक ऐसा टॉपिक लेकर के आया हूँ इंजन नॉकिंग के बारे में, क्योंकि ये ऐसा टॉपिक है हमारे साथ कई बार ऐसा होता है जो कि अपनी बाइक या कार को लेकर के बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं कि नहीं यार इसको कुछ नहीं होना चाहिए, और अगर इंजन में से नॉकिंग की आवाज़ आ रही है तो क्यों आ रही है, क्या रीज़न है। तो आज इस वीडियो में मैं यही चीज़ें कवर करूँगा। काफ़ी सिंपल लैंग्वेज में हम लोग बात करेंगे इंजन नॉकिंग क्यों होती है, क्या रीज़न होते हैं और कितनी तरह की इंजन नॉकिंग होती है। अभी तक अगर आपने मेरे इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लीजिए, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दिया हुआ है, वहाँ जा करके उनको फॉलो कर लीजिएगा। तो अभी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करें इंजन नॉकिंग होता क्या है। ये एक ऐसा मेटलिक साउंड जो है अनवांटेड प्रेशर पड़ने की वजह से क्रिएट होता है। सिंपल लैंग्वेज में इसको इंजन नॉकिंग बोलते हैं। जैसे किट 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 की लगातार आवाज़ आना, तो ये आवाज़ को हम बोलते हैं इंजन नॉकिंग। ये जनरली नेचुरल बहुत सी बाइक वगैरह में आपको देखने को मिलती है, और कई बार मेरे को बहुत सारे कमेंट भी मिलते हैं कि भाई मेरा इंजन नॉक कर रहा है, क्यों, क्या रीज़न है। पहले बहुत सारे कमेंट मुझे मिल चुके, तो उसके बाद मैंने डिसाइड किया कि इसके ऊपर एक वीडियो बनाना ही चाहिए। मोस्टली ये जो प्रॉब्लम देखने को मिलती है वो देखने को मिलेगी एयर कूल्ड इंजन में, ना कि लिक्विड कोल्ड इंजन। लिक्विड कोल्ड इंजन में बहुत ही रेयर देखने को मिलती है, एयर कूल्ड में बहुत कॉमन चीज़ हो जाती है, क्योंकि हाई टेम्परेचर की वजह से ऐसा होता है, जो कि वीडियो में हम आगे डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले अब बात करते हैं कि किन किन रीज़न से ये जो है इंजन नॉकिंग स्टार्ट होती है। तो सबसे पहला जो रीज़न होता है इंजन नॉकिंग का वो होता है, एक तो पहली होती है हमारी गलती। अगर बाइक या कार का जो इंजन बिल्कुल नया फ्रेश है, अभी तक एक बार भी जो है हमने उसको नहीं खुलवाया मार्केट में भी या किसी भी तरह से, और बिल्कुल स्टॉक इंजन है, पैक्ड इंजन है, उसमें से नॉकिंग की आवाज़ आ रही है, तो क्यों आ रही है, वो रीज़न क्या है, सबसे पहले वो कवर करते हैं। पहला रीज़न तो ये है कि हम जब उसको रोड पर राइड कर रहे हैं, ड्राइव कर रहे हैं बाइक या कार को, और 6th गियर हमने लगाया हुआ है, उस कंडीशन में हम एक्सीलरेट बहुत कम कर रहे हैं, ठीक है, बहुत ही कम एक्सीलरेट हो रहा है। तो उस कंडीशन में क्या होगा कि जो फ्यूल, जो एयर इनटेक है वो भी कम जा रहा है, और फ्यूल जो है वो भी कम जा रहा है, तो कंबशन सही से नहीं हो पाता। इस वजह से जो है प्रेशर क्रिएट होने की वजह से जो है वो नॉकिंग की आवाज़ इंजन में से आना स्टार्ट हो जाती है। एक रीज़न तो ये होता है। दूसरा रीज़न ये होता है कि जो गुड क्वालिटी का फ्यूल नहीं होगा, अच्छे ऑक्टेन का फ्यूल नहीं होगा, जैसे ही वो कंबशन चेम्बर के अंदर जाता है तो वो जो स्पार्क प्लग जब स्पार्क क्रिएट करता है, तो उस टाइम पर पे जो इसमें बर्निंग पार्टिकल्स जो होते हैं वो स्पार्क प्लग के जो आसपास होते हैं वो तो अच्छे से बर्न हो पाते हैं, और जो दूर हैं वो अच्छे से बर्न नहीं हो पाते हैं, अच्छी क्वालिटी का फ्यूल नहीं होने की वजह से। उस टाइम पर भी जो है इंजन की नॉकिंग की आवाज़ आती है, और ऐसे टाइम पर वे नाइट्रोक्साइड और जो हाइड्रोकार्बन जो है बहुत ज़्यादा हमारी कार से बाहर जाता है, जो कि हमारे लिए भी अच्छा नहीं होता है, एनवायरनमेंट के लिए भी अच्छा नहीं होता है, और कार के इंजन के लिए भी अच्छा नहीं होता है, बाइक के इंजन के लिए भी अच्छा नहीं होता। तो वो क्या एक साउंड क्रिएट करता है। तो ये एक रीज़न हो जाता है इंजन नॉकिंग का। इंजन नॉकिंग क्या है, एक ऐसी चीज़ होती है जो एक मेटलिक साउंड होता है, अनवांटेड प्रेशर क्रिएट करने से ये जनरेट होता है, सिंपल लैंग्वेज में अगर हम बात करें तो। दूसरी चीज़, ये क्यों क्रिएट हो रहा है। एक पहली चीज़ तो ये हो गई कि हमने जो है कम एक्सेलरेट करा, गियर पोजीशन ज़्यादा है, स्पीड ज़्यादा है, उस कंडीशन में हमारा जो इंजन नॉक कर जाता है। दूसरी चीज़, फ्यूल अच्छा नहीं होने की वजह से। तीसरी चीज़ के बारे में हम बात करें इंजन नॉकिंग क्यों होती है, ओवर हीटिंग के टाइम पर इंजन नॉकिंग होती है। अगर इंजन बहुत ज़्यादा हीट हो चुका है, ओवर हीट हो चुका है, तो उस टाइम पर जो है हमको इंजन की नॉकिंग की आवाज़ आना स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर हो जाता है। उस टाइम पर क्या होता है, एक तो जो ल्यूब्रिकेशन होता है हमारे इंजन के अंदर, उसकी भी थोड़ी सी क्वांटिटी और क्वालिटी में थोड़ा सा फ़र्क आ जाता है ओवर हीट की वजह से, उस वजह से भी जो है होती है। दूसरी चीज़ ये होती है कि अगर आपका जो इंजन है वो एयर कूल्ड है या लिक्विड कूल्ड है, डिपेंड करता है। एयर कूल्ड में ये प्रॉब्लम ज़्यादा आती है, लिक्विड कूल्ड में ये प्रॉब्लम थोड़ी सी कम आती है, क्योंकि लिक्विड कूल्ड में क्या टेम्परेचर बिल्कुल बना रहता है एक जैसा, तो उस कंडीशन में अच्छे से कंबशन होता है, इस वजह से वो प्रॉब्लम नहीं होती है। और एयर कूल्ड में क्या होता है, उसको कूलिंग प्रॉपर नहीं हो पाती, सिर्फ एयर से। अगर हॉट एयर है तो उस टाइम पर भी जो है इंजन का टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाता है, तो कंबशन सही से नहीं हो पाता, तो वो भी एक रीज़न हो जाता है। तो ओवर और हाई टेम्परेचर में भी जो है इंजन में से नॉकिंग की साउंड आती है। कोई भी पार्ट हो गया, जैसे फ्लाई व्हील हो गया, क्रैंक शाफ्ट हो गया, इनमें अच्छे से ल्यूब्रिकेशन नहीं होने की वजह से या तो इनका बैरिंग घिस चुका होता है या फिर टूट चुका होता है। ऐसी कंडीशन में भी जो है इंजन में से नॉकिंग की साउंड आना स्टार्ट हो जाती है। तो ये भी एक रीज़न होता है इंजन नॉकिंग का। मान के चलिए हमारे बाइक के इंजन में फ्लाई व्हील में थोड़ा सा डैमेज हो चुका है, और या तो वो टूट गया है, तो उसका जो टूटा हुआ पार्टिकल है वो भी इंजन के अंदर ही रहेगा, क्योंकि बाहर तो आ नहीं सकता। तो वो क्या होता है, जब भी हम अपनी बाइक को तेज़ स्पीड में या फिर रेव करते हैं या फिर चला रहे होते हैं, तो वो इधर उधर टकराना स्टार्ट करते हैं, तो एक मेटलिक साउंड क्रिएट होता है, उससे भी इंजन की नॉकिंग की आवाज़ आना स्टार्ट हो जाती है, और एक किट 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 के साउंड उससे क्रिएट होती है, जो कि हम काफ़ी ज़्यादा इरिटेटिंग और अनोइंग लगती है। तो उस कंडीशन में भी जो है ये
प्रॉब्लम आना स्टार्ट हो जाती है। अब नेक्स्ट रीज़न के बारे में बात करें तो नेक्स्ट रीज़न ये भी होता है कि जो हमारा इंजन के अंदर ऑयल है वो पूरा मतलब इंजन अंदर से पूरा ल्यूब्रिकेट नहीं हो पा रहा है, या फिर कहीं पर जो बहुत पतली पतली सी पाइप्स होती है जिससे पूरा जो ऑयल है वो नीचे से ऊपर तक पूरे इंजन में सर्कुलेट करता है, वहाँ अगर बीच में कहीं रुकावट है किसी तरह की तो पूरा जो है इंजन वो ल्यूब्रिकेट नहीं हो पाता है। तो वो भी एक रीज़न होता है कि इंजन का जो टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और दूसरी चीज़ ये होती है कि ल्यूब्रिकेशन नहीं होने की वजह से, चीज़ों की घिसने की वजह से वो साउंड क्रिएट होना स्टार्ट हो जाता है। तो एक रीज़न ये भी होता है। तो मेजर जो रीज़न होते हैं वो तो फ्यूल होता है, एक हमारे चलाने का तरीका, क्योंकि स्पीड जहाँ हम स्पीड में ज़्यादा चला रहे हैं, एक्सेलरेट कम कर रहे हैं, गियर जो पोजीशन है वो हाई है, वो भी एक रीज़न होता है। 2 रीज़न ये होगा। तीसरा रीज़न ये होता है कि जो हमारा इंजन है उसका टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा हाई होने की वजह से होता है। लिक्विड कूल इंजन में अगर जो पूरा रेडिएटर है या तो वो चॉक हो गया हो या फिर वो प्रॉपर सर्कुलेट नहीं हो पा रहा हो पूरी बॉडी में, वाटर बॉडी में, वो एक रीज़न होता है। तीसरी चीज़ होती है जो ऑयल है, इंजन ऑयल, वो पूरा सर्कुलेट नहीं कर पा रहा हो इंजन के अंदर प्रॉपरली और लुब्रिकेशन नहीं हो पा रहा हो, तो वो एक रीज़न होता है। और जो 6th रीज़न होता है वो होता है या तो फ्लाई व्हील टूट गया हो या फिर कोई बेरिंग ख़राब हो गया हो या फिर कोई चीज़ के टूटने की वजह से ये साउंड क्रिएट होता है। तो ये मेजर रीज़न है इंजन नॉकिंग के, या इंजन में से कोई साउंड आता है उसके। तो ये तो मेजर रीज़न है। इसका आप ध्यान कैसे रख सकते हैं? तो सबसे पहली चीज़ तो है टाइम टू टाइम सर्विस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरी चीज़, हम जब भी बाइक या कार जब ड्राइव करें तो हमारी जो गियर पोजीशन है वो स्पीड के अकॉर्डिंग होनी चाहिए और एक्सेलरेट प्रॉपर होना चाहिए। तीसरी चीज़ ये होनी चाहिए, इंजन और कूलेंट जो होता है, इंजन ऑयल जो हो गया और जो कूलेंट है वो टाइम टू टाइम चेंज होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि उसकी क्वालिटी मेंटेन रहती है। तो वो इंजन का जो टेम्परेचर है वो प्रॉपर रखते हैं और ल्यूब्रिकेशन अच्छा रहता है। तो इस तरह से जो है हम हमारे इंजन की हेल्थ बहुत अच्छी रख सकते हैं। कई बार अगर इंजन हीट होने की वजह से नॉकिंग आ रही है तो इतना ज़्यादा इशू नहीं होता, कम होनी चाहिए। अगर ज़्यादा नॉकिंग आ रही है तो फिर वो एक मेजर रीज़न है। अगर वो बहुत लाइट सी नॉकिंग है, वो हमने बिल्कुल एक्सलेट छोड़ दिया, उसके बाद भी हल्की सी नॉकिंग आ रही है, वो ज़्यादा नहीं, वो मतलब एक इरिटेटिंग साउंड नहीं होना चाहिए। सिर्फ हमको ऐसा होना चाहिए कि जो वॉल्व्स हैं वो वॉल्व्स की आवाज़ वो नेचुरल है, बाकी इसके अलावा अगर कोई अनोइंग सी आवाज़ आ रही है तो वो डेफिनेटली जो है इंजन में कोई ना कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है, इस वजह से वो साउंड आ रहा है। तो ये था गाइज आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करें। डू नॉट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय चैनल। मीट यू इन नेक्स्ट वीडियो। टिल देन टाटा बाय बाय, टेक केयर, सेफ राइड।